अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका प्यारा दोस्त उमैर अली और आप देख रहे हैं सिराज बर्ड हाउस। तो दोस्तों मेरा चैनल आज वापस मुझे मिल गया है। कुछ दिन पहले तकरीबन ईद के दूसरे दिन मेरे चैनल के ऊपर एक स्ट्राइक आ गई थी, जो कि एक वीडियो मैंने अपलोड की थी, तो वो किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से वो स्ट्राइक आई। उस वीडियो के टाइटल या थंबनेल में कोई इशू था जिसकी वजह से मुझे स्ट्राइक पड़ गई, ठीक हो गया, और 7 दिन की पेनल्टी भी पड़ गई, ठीक है गया, जिसकी वजह से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर सका। तो आज चैनल मेरा वापस मुझे मिल गया है और पेनल्टी एंड हो गई है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब मैं वापस आ गया हूँ, तो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत ही मज़े की वीडियोस मिलने वाली हैं, असील चीज़ों के ऊपर, असील बड़े मुर्गों के ऊपर, ब्रीडिंग टिप्स और भी बहुत कुछ। पहले की तरह आप लोगों को डेली बेसिस पर शॉर्ट्स भी मिलेंगे और वीक के अंदर 2 से 3 लॉन्ग वीडियोस भी मिलेंगी। तो एक वीडियो जो ईद के दूसरे दिन मैंने अपलोड की थी वो भी इंशाल्लाह कल अपलोड हो जाएगी। तो आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहें, आपकी सपोर्ट ही मेरी ताकत है। और अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर देना। और अगर आप लोगों ने पहले से ही मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है और आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो कमेंट के अंदर वेलकम बैक का कमेंट लाजमी करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।